सो आज मैं अनबॉक्स करने वाला हूँ रेड गियर का शैडो ब्लेड मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड, जो कि मैंने ऑर्डर किया था अमेज़ॉन से। और ये है गाइस मेरा फर्स्ट मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड। और आप गाइस सोच रहे होंगे ये वाला पीसी कौन सा है और ये रूम कौन सा है। सो गाइस ये मेरा दूसरा रूम है, जहाँ पर गाइस आज मैं इसका शूट करने वाला हूँ। तो गाइस ऐसा कुछ गाइस बॉक्स है, और ये गाइस अभी अभी मेरे पास डिलीवर हुआ है। मेरे को तो बिल्कुल भी ज़्यादा वेट नहीं हो रहा है, क्योंकि गाइस इसकी आवाज़ बहुत ज़्यादा ओपी है। और आप देख सकते हो गाइस बैक से कुछ ऐसा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें बन है, जिसके अंदर डुअल शॉट की कैप्स यूज़ करे गए हैं, और मेटल बॉडी है इसकी, 22 स्पेक्ट्रम मॉड है, और वेस्ट टेस्ट भी है इसके साथ, जो मेरे लिए बहुत ज़्यादा काम का है। और इसके अंदर एंटी होस्टिंग कीज़ और इस मीडिया सपोर्ट कीज़ होगा इस है, इसमें बहुत ज़्यादा सही चीज़ है ये। सो गाइस अभी ये है गाइस अपना कीबोर्ड। अभी मैं जल्दी से यहाँ इसकी सील जो है वो खोल लेता हूँ। सो गाइस फाइनली मैंने बॉक्स को खोल लिया है, और गाइस इसके अंदर से निकला है एक रेड गियर का स्टिकर, जो कि गाइस मैं अपने हो सकता है पीसी पे लगाऊं या कहीं और। देखते हैं गाइस, इसको साइड में रखते हैं। और ये है गाइस मेरे फर्स्ट मैकेनिकल कीबोर्ड का की कैप रिमूवर। और गाइस ये है एक छोटा सा मैनुअल, जिसके अंदर बहुत सारी चीज़ें मैंशनड है, हो सकता है आज ये हमारे काम भी आ जाए। यहाँ पर देख सकते हो बहुत सारी चीज़ें हैं इसके अंदर से भी गाइस बहुत कुछ है, अभी बाद में पढ़ेंगे गाइस इसे भी। और गाइस अभी आ जाते हैं अपने मेन कीबोर्ड के अंदर। तो गाइस इसे मैं अभी बाहर निकालता हूँ, और गाइस मैंने आवाज़ आ गई है। तो गाइस यहाँ पर हमारा कीबोर्ड आ चुका है, और इसके अंदर है हमारा एक छोटा सा डिस्टेंस। इसे निकालते हैं, और गाइस अभी इस बॉक्स को, इस बॉम्ब बहुत ज़्यादा होगा, इस प्रोटेक्शन के साथ आया गाइस ये। और गाइस इसको अभी निकाल के रख लेते हैं यहाँ पे। गाइस पहले मैं इसको खोल लेता हूँ, फिर मैं आपसे मिलता हूँ। सो गाइस ये फाइनली निकल चुका है, और गाइस मेरा एक्साइटमेंट लेवल कुछ ज़्यादा ही हाई पे है इसको एक बार टच करने में। गाइस पहले ऐसे ही देख लेते हैं। गाइस ये है रेड गियर का कीबोर्ड। इस बहुत ज़्यादा हैवी है, बल्कि है ये 1.3 kgs का। गाइस यहाँ पर आप पीछे से देख सकते हो, यहाँ पर रेड गियर शैडो ब्लेड ब्लू स्विचेस वाला कीबोर्ड। गाइस अभी टाइम है, पीसेस को नहीं गाइस अभी कनेक्ट करेंगे इसे। यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर सील कितनी ज़्यादा अच्छी क्वालिटी की यूज़ करी गई है, और केबल गाइस बहुत ज़्यादा अच्छी है। और यहाँ गाइस ब्रेडेड केबल के ऊपर एक कैप भी दिया हुआ है, जो गाइस मैंने अभी हटा लिया है यहाँ से। गाइस देख सकते हो यहाँ पर गोल्ड प्लेटेड ब्रेडेड केबल है, इसमें यूज़ करेगी। और इट्स द टाइम फॉर द साउंड टेस्ट। गाइस आपने साउंड टेस्ट देख लिया। गाइस मैं अभी साउंड टेस्ट लेने वाला हूँ उसका। और गाइस ये है इसका टाइम लूप, और अभी गाइस इसकी आरजीबी हम ये ऑन करेंगे। वेट, तो गाइस यहाँ पर इसका निकालते हैं। गाइस ये रहा। गाइस पहले इसे लगाते ताकि इसकी फुल लुक आ जाए। मैं आपको इसे लगाता हूँ, फिर मैं आपसे मिलता हूँ। सो गाइस हमारा बीच अभी आ चुका है अपने रिस्ट रेस्ट पे। और गाइस इसको फाइनली अपने हम पीसी से पेयर करेंगे। गाइस पहली बात, ये पीसी अभी ख़राब है, मतलब ठीक नहीं है गाइस। अभी इसको गाइस ठीक करना है गाइस। इसके अंदर विंडोज़ की और हार्ड डिस्क की प्रॉब्लम है, तो उसे छोड़ो गाइस। हमें हमारे कीबोर्ड में आरजीबी तो गाइस जला ही सकता है ना ये। मैं इसको कनेक्ट करता हूँ, फिर मैं आपसे मिलता हूँ। 1 2 3। यहाँ पर मैंने ऑन कर दिया अपना पीसी। गाइस मॉनिटर में ज़्यादा आरजीबी है, पीसी में कम है। इसे बंद कर देता हूँ। ओह सॉरी गाइस, मैंने इसका वही क्वालिटी निकाल रखा था। वाह, इस अभी ऑन हो चुका है। मॉनिटर को मैं ऑफ करता हूँ पहले से। गाइस ये अभी ऑन भी नहीं होने वाला क्या? नहीं, हो गया गाइस, बूट हो चुका है, पर लाइट नहीं दी। अच्छा सॉरी गाइस, दे दी, चली गई। इस पोपट करवा रहा है ये अपना पीसी का। इसमें देखता हूँ मॉनिटर में जाएगा 8 GB का पोर्ट हुआ तो नहीं, ये तो गाइस ऐसे तो हो जाएगा सीन।
गाइस मैं आपको करता हूँ फिर मैं। सो गाइस मैंने यहाँ पर फाइनली इसकी लाइटिंग जो है वो ऑन कर दी, और गाइस मैंने इसको बहुत ज़्यादा यूज़ किया है। अभी गाइस ऑलमोस्ट गाइस 1 और 2 वीक हो चुके हैं गाइस इसको आए हुए। और गाइस इसमें बहुत ज़्यादा RGB के फंक्शंस भी है। गाइस यहाँ पर देख सकते हो आप, डायनालो पे बहुत ज़्यादा अच्छी RGB इसमें चल रही है। गाइस ये है कुछ इसके RGB इफेक्ट्स। और गाइस यहाँ पर गाइस बहुत ज़्यादा मोड्स है गाइस, फंक्शन प्लस गाइस अगर ये वाली की दबाओगे गाइस आप, तो अभी गाइस लाइटिंग मोड जो है वो चेंज हो जाएंगे, और अगर आप ये वाली कीज दबाओगे तो इसके मोड जो है वो चेंज होंगे। गाइस ऐसे ऐसे इसमें वाइट कलर की RGB चलती है। और गाइस आप फंक्शन प्लस अप एरो दबाओगे तो गाइस इसकी स्पीड बढ़ जाएगी, और डाउन एरो दबाओगे तो डिक्रीज हो जाएगी स्पीड। और ऐसे ये ब्राइटनेस क्लियर गलती से स्पीड बोल दिया। और ये वाला है स्पीड के लिए, राइट एरो और लेफ्ट एरो स्पीड के लिए है। और गाइस अगर हम इसको ऐसे ऐसे दबाओगे तो गाइस इसमें जो है लाइटिंग मोड जो है वो चेंज होते रहेंगे। जैसे गाइस ये वाला लाइटिंग मोड है गाइस, ये देखो इसमें बहुत ज़्यादा RGB लाइटिंग मोड्स हैं जो गाइस चेंज होते रहते हैं टाइम टाइम पे। और गाइस ये है मेरा गाइस PC, जैसे यहाँ पर आप देख सकते हो। चलो फिर गाइस आज की वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। सो गाइस मैं आपको एक चीज़ बताना भूल ही गया, इसके साथ आता है गाइस एक रेड कलर का गाइस स्टिकर, जहाँ पर आप देख सकते हो। ये रहा गाइस वो स्टिकर। और गाइस मैं आपको इसकी ब्लू कीज भी निकाल देगा भूल गया, सॉरी फॉर दैट। अभी गाइस बॉक्स को रखते हैं अपने साइड में। और गाइस ये है आपका कीबोर्ड, और गाइस ये है कीबोर्ड की कीज 1 2 3। गाइस ये देखो गाइस डबल मोल्डेड कीज है गाइस ये। और गाइस ये है इसके ब्लू स्विचेस। और गाइस इसकी आवाज़ में आपको सुनाना भूल ही चुका हूँ। अभी गाइस स्टिकर का काम करते हैं। गाइस उससे पहले एक छोटी सी आवाज़ टेस्ट साउंड टेस्ट करते हैं। गाइस ये इसकी छोटी सी साउंड टेस्ट। अभी गाइस लाइटिंग ऑन कर लेते हैं। और गाइस ये आपका रेड गियर का स्टिकर, जैसे यहाँ पर आप देख सकते हो गाइस, इसको लगाने वाला हूँ मैं यहाँ पर अपने PC पे, कुछ इस साइड या गाइस इस साइड। जो देख लेते हैं गाइस, जल्दी से स्टिकर निकालते हैं और लगा देते हैं। सो गाइस फाइनली मैंने यहाँ पर अपना रेड गियर का स्टिकर जो है वो यहाँ पर लगा लिया है, जो कि गाइस बहुत ज़्यादा कूल लग रहा है PC पे। ऑल तो वहाँ पर बहुत ज़्यादा ही ब्राइटनेस की कमी है, इसलिए ज़्यादा अच्छा नहीं लग रहा है। क्योंकि गाइस ऊपर ये देखो गाइस, इसी वजह से थोड़ा बहुत उस कोने में लाइटिंग कमी आती है। और गाइस जल्दी गाइस यहाँ पे थोड़ा सा दूसरा बल्ब लग जाएगा तो जल्दी अच्छी लाइटिंग हो जाएगी। चलो फिर गाइस बाय बाय।